अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आए हैं। आज हम बनाने वाले हैं भिंडी। भिंडी में हम क्या क्या डालने वाले हैं वो आप देखिए। लहसुन अदरक का पेस्ट, हरी मिर्च का पेस्ट, टमाटर कटी हुई 5-6 टमाटर, प्याज कटी हुई, भिंडी को काट लिया, इमली का पानी वगैरह सब चीज़ों को इकट्ठा कर लेना है। ये हमारी भिंडी है कटी हुई, और ये हमने 4 प्याज ले लिए हैं, आधा किलो प्याज लिए हैं जो हमने काट के रख लिए हैं। अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। ये हमने मसालों को भून लिया। पहले हमने प्याज को पिंक किया था। पिंक करने के बाद हमने टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के हमने इन मसाले को अच्छी तरह भून लेना है। अच्छी तरह भूनने के बाद ही हमने इमली का पानी, इमली को हमने थोड़ी देर के लिए भिगो दिया था, आधा घंटा पहले। ये देखें, इमली को अच्छी तरह मसल लेना पानी में ताकि इसका असर पानी में आ जाए। अच्छी तरह मसल के आपने इमली का पानी मसाला भूनने के बाद अच्छी तरह जब भूनना जाए तो इसमें पानी ऐड कर देना है। इमली का पानी डालने के बाद आपने मसाले को अच्छी तरह खुश्क कर लेना। पानी मसाले में ना रहे, अच्छी तरह भून लेना है। ये देखें नाजरीन, अब हम इसका अच्छी तरह बुनाई कर लेंगे। अच्छी तरह हमने बुनाई कर ली थी। बुनाई करने के बाद ये हमने इसमें भिंडी डाल दी है। भिंडी हमने अच्छी तरह भूननी है ताकि इसकी लेस ख़त्म हो जाए। बाज़ लोग भिंडी को फ्राई पहले ही कर लेते हैं, तो भिंडी को फ्राई करके उसमें अच्छी तरह मसाला नहीं जज़ब होता। अगर हम मसाले में भिंडी को भून लेते हैं तो इसके अंदर अच्छी तरह मसाला जज़ब हो जाता है, और इमली डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए, हमने नमक मिर्च टेस्ट की तो हमें मिर्च थोड़ी कम लग रही थी, इसलिए हमने इसमें दरा मिर्च डाल दिया। इससे पहले तो हम हल्दी और लाल मिर्च और नमक 1.5 चम्मच हम डाल चुके थे ये चीज़ें। अब हमने मिर्च थोड़ी सेट करने के लिए इसमें थोड़े से दरा मिर्च डाल दिया। अब हमने इसको अच्छी तरह बुनाई कर लेनी है। अच्छी तरह ये लेस इसकी ख़त्म हो जाए। डोया आपने फेरते रहना, नीचे ना लगे बस। मैंने आग तेज़ रखी हुई है ताकि मैं, बहुत गर्मी है किचन में, जल्दी से काम ख़त्म कर लूँ। ये देखिए, आपको दिख ही रहा है कि मेरी भिंडी की लेस ख़त्म हो गई है। ये देख लें। अब मैं इसमें कटी हुई जो आधा किलो मैंने प्याज काटी हुई थी, अब मैं इसमें डाल दूँगी। प्याज डाल के आपने इसको थोड़ा सा बुनाई करके तो इसको दम पे लगा देना है। नाज़रीन, हमारी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये देखें, इसकी इस तरह थोड़ा सा ही मैंने भूनना है। भूनने के बाद ये देखें, हल्की सी आग पे इसको दम पे लगा देना है। 20 मिनट दम पे लगाना है आपने इसको। ये ले जी, मैंने इसको दम पे लगा दिया। अब 20 मिनट के बाद ये देख सकते हैं आप, ये कितनी खूबसूरत लग रही है। ये पक चुकी है। अब हमने इसको डिश में निकाल लेना है और खाने के लिए ये तैयार है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही चटपटी ये बनी है। एक बार ही खाओगे तो बार बार आओगे। नाज़रीन, बहुत बहुत शुक्रिया हमारी वीडियो को आखिर तक देखने के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।